गांव में एक मीति नाम की बिल्ली रहती थी। वह बहुत शरारती थी लेकिन दिल की साफ थी। हर सुबह वह गलियों के बच्चों के साथ खेलती थी और रात को दादी के गोद में सो जाती थी। एक दिन वह छत पर चढ़ गई और नीचे उतरना भूल गई। तब सब लोग परेशान हो गए। आखिरकार एक बच्चा सीढ़ी लगाकर उसे नीचे लाया। मीति डर गई थी लेकिन सब ने उसे प्यार से सहलाया। तब से वह ऊंचाई से डरने लगी और सब की बात मानने लगी। अब मीति सबकी प्यारी बन चुकी थी। क्या भाई, इतना मेहनत करने के बाद भी आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो?